कितने घंटे का होगा? हमारे यहाँ पर टूर्नामेंट होता है सुबह 4 साढ़े 4 बजे उठता है गर्मी में। सर्दी में तकरीबन 6 बजे उठता है, पौने 6 6 बजे। ठीक है ना, अभी मौसम चेंज हो रहा है तो हो सकता है यहाँ पर अभी 4 बजे तो नहीं उड़ेगा, यहाँ पे 5 साढ़े 5 का टाइम होगा या सवा 5 का टाइम होगा। और शाम को 7:30 पौने 8 तक का टाइम होता है हमारे पास। मारना यार जो सा टूर्नामेंट है ज़रा लंबा होता है थोड़ा सा ना। जी मेरे भाई, पाकिस्तान से हूँ मेरे भाई। क्योंकि हमारे यहाँ पर हाई फ्लायर कबूतर होते हैं तो हाई फ्लायर का टूर्नामेंट